की आदत भी नहीं है ना, उसको बहुत तकलीफ होती है, उसका बिलखना हम लोगों से किसी से नहीं देखा जा सकता है, इसीलिए उसको डकार दिलाना सो इम्पॉर्टेंट, बहुत ज़रूरी है। अब हमारा आता है कि डकार कैसे दिलाएं, क्या क्या तरीके हैं जिससे आसानी से डकार दिलाई जा सकती है। देखिए, अगर आपके साथ में कोई हेल्पिंग हैंड है तो उसको या बता दीजिए, या तो आपको भी ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है मालूम होना। 3 तरीके इसके बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो अक्सर कर हम सभी लोग अपनाते हैं, मैंने अपने बच्चों में भी वही अपनाए हैं। सबसे पहले अपने बच्चे को दूध पिलाने के बाद, जब आपने दूध पिलाया